الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مسلمانوں کی ذوق و شوق کو قائم رکھا اور خوب یاد رکھی کہ جب تک مسلمانوں میں یہ ذوق قائم ہے یہ شوق باقی ہے مسلمان بھی باقی ہے خدا نہ کرے جس دن یہ ذوق ختم ہو گیا شوق ختم ہو گیا تو پھر میرے عزیز دوستوں کو قوم بھی ختم ہو جائے گی جس میں ایمان کا ذوق ختم ہو گیا آپ سوچئے تو صحیح آخر مسلمانوں میں کیا ہے کون سی بات ہے کہ جس سے آج دنیا کی قوم ڈرتی ہر قوم آپ کی پوزیشن سے واقف ہے ہر قوم جانتی ہے کہ مسلمان بہت خرچ کرتا ہے ہر قوم کو معلوم ہے کہ مسلمانوں کے پاس پیسہ نہیں ہر قوم یہ جانتی ہے کہ مسلمان آپس میں متحد نہیں ہیں اتفاق بھی ان میں آپس میں نہیں اتحاد بھی نہیں ہر عاصب بھی ہیں آپ اپنے بغض بھی رکھتے ہیں آپ کی تمام خرابیوں کو غیر قومیں جانتی ہیں بتائیے آپ اگر مسلمانوں کو دیکھیں گے آپ کو معلوم ہوگا کہ مسلمانوں کے مقابلے میں دوسری قوموں کے پاس پیسہ زیادہ ہے یہ بالکل واضح بات ہے اس میں کوئی ایسی بات نہیں کہ جس کو مسلمان نہیں سمجھتا مسلمانوں کے مقابلے میں دوسری قوموں کے پاس پیسہ بھی زیادہ ہے دوسری قوموں کے اندر اتحاد بھی زیادہ ہے اتفاق بھی زیادہ ہے ہر لائن کے اندر دوسری قومیں آگے ہیں لیکن ان تمام باتوں کے باوجود دوسری قومیں مسلمانوں سے ڈرتی ہیں یہ کیا بات بس اس چیز کو یاد رکھیے کیوں ڈرتی ہیں کیا ہے آپ کے پاس کیا اس لیے وہ ڈرتی ہیں کہ آپ کی تعداد بہت زیادہ ہے یہ بات نہیں آپ کی تعداد زیادہ ہے اس لیے وہ نہیں ڈرتی نہ آپ کی تعداد سے وہ ڈرتی نہ آپ کے پیسوں سے انہیں ڈر ہے نہ آپ کی بےدینی سے انہیں ڈر ہے نہ آپ کی طاقت سے انہیں ڈر ہے کچھ نہیں میرے عزیز دوست ایک چیز ہے کہ جو انہیں ڈراتی ہے اور وہ چیز یہ ہے کہ مسلمان کچھ بھی صحیح جب اس کی زبان پر اللہ کا نام آ جاتا ہے اور جب اس کے دل میں یا رسول اللہ کی طرح پیدا ہوتی ہے تو پھر وہ مسلمان اس وقت وہ مسلمان ہوتا ہے کہ اس کے سامنے میرے دوست پہاڑ ہو تو اس سے بھی وہ ٹکرا جائے اللہ اور اس کے رسول سے تعلق اور محبت اور عقیدت یہی چیز ہے کہ مسلمانوں کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے میرے عزیز دوستوں اور یہ اللہ اس کے رسول کی طلب جو پیدا ہوتی ہے وہ اللہ والوں کی یاد سے پیدا ہوتی ہے
अल्लाह वालों की सोबत से पैदा होती है, अल्लाह वालों की मोहब्बत से पैदा होती है। यही वजह है कि हम दोस्तों से अर्ज करते हैं कि अल्लाह वालों से मिला करो, अल्लाह वालों के तरीके पर चलो। यही वो तरीका है जो तुम्हारे ईमान को भी सलामत रखेगा और तुम्हें भी सलामत रखेगा। आप लोग आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम तो आपको अब तो कहने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि हमारी कोई ऐसी मजलिस नहीं होती जिसमें आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम ना हो। हर जुमे को सलाम से पहले मैं यही अर्ज करता हूँ कि आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह सलाम पेश कीजिए। और हर घर में जहां जहां सलाम पढ़ा जाता है और जहां जहां सुन्नी रहते हैं उनको आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु इमाम अहमद रजा खान साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह की ज़ाती गिरामी का इल्म है। और मेरे अजीज दोस्तों, जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा मॉरिशस के मुसलमान आला हजरत से और भी करीब होते चले जाएंगे और यहाँ के मुसलमानों को मालूम हो जाएगा और मालूम हो रहा है कि इस सदी के मुजद्दिद काम पर कितना करम है और कितना फजल है कि उन्होंने दिन को साफ और बाहर तौर पर हमारे सामने पेश फरमाया, जिसके नतीजे में हमारे उलमा ने तबलीग की और आज उसी तबलीग का नतीजा है कि हम लोग सुन्नी नजर आ रहे हैं। रहमतुल्लाह तआला अलैह के बड़े साहबजादे, बड़े लड़के जिनका आज उर्स है, उनका नाम है हामिद रजा। हामिद रजा आला हजरत का नाम है अहमद रजा। अहमद के माना है बहुत ज्यादा तारीफ करने वाला और हामिद के माने हैं तारीफ करने वाला। आला हजरत ने अपने बेटे का नाम बुलाने के लिए रखा हामिद, पुकारने के लिए रखा हामिद रजा। और अकीके वाले दिन, जिस दिन के आपका अकीका हुआ, जिस दिन नाम रखा जाता, उस दिन आपका नाम रखा गया मोहम्मद। हदीस की बिशारत के मुताबिक कि मोहम्मद और अहमद के नाम की अजीम बिशारत हदीस में आई है, इसी हदीस के मुताबिक आला हजरत इमाम अहमद रजा खान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने आपका नाम रखा मोहम्मद। एक बात तो ये और दूसरी बात ये है कि मोहम्मद के नंबर होते हैं 92। आप हजरात ने देखा होगा कि जब से मैं मॉरिशस में आया हूं, पहले 786 यहां चलता था, 786, तो 786 के साथ साथ मैं 92 भी मैं लिखने लगा। तो वो 92 का यहाँ ऐसा रिवाज शुरू हो गया कि जहां जहां हमारा पोस्टर होता है या हमारे स्टार पोस्टर्स होते हैं या अखबारों के अंदर जो हमारा पोस्टर शाये होता है या जो हमारी न्यूज होती है उसके अंदर 786 के नीचे 92 होता है। तो 92 का मतलब, कई मरतबे दोस्तों ने मुझसे पूछा, तो 92 का मोहम्मद है मतलब है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 92 यानी 92 का जो आदत है ये है मोहम्मद का आदत सल्लल्लाहु। तो आला हजरत ने अपने लड़के का नाम रखा मोहम्मद। एक तो हदीस की मुताबिकत थी और दूसरी बात ये कि आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु के बड़े लड़के जिनका आज उर्स है वो पैदा हुए 1292 में, 1292 हिजरी में पैदा हुए। तो पैदा भी हुए 92 में और नाम भी रखा गया मोहम्मद। ये हो या आपके नाम की खसूसियत है कि पैदा भी हुए 92 हिजरी में, 1200, और अब तो समझ लीजिए कि ये 1300 है, 1300 हिजरी है, तो 1292 में आप पैदा हुए और नाम आपका रखा गया मोहम्मद। तो मेरे अजीज दोस्तों, ये तो मैं आपको बताऊंगा और बताता रहता हूं और कई मरतबे आप सुन चुके हैं कि जाहिर है कि जिस शख्सियत का हाल ये हो कि दादा हो खातमुल मुहक्किकीन,
अपने जमाने के मुहक्किक का सरदार और जिसका परदादा हो इमाम औलिया व सालही मौलाना रजा अली खान साहब रहमतुल्लाह तआला ने। मेरे दोस्तों, ये तो ऊपर ही से सिलसिला कुछ ऐसा रहा है। तो परदादा हो इमाम औलिया व सालही और दादा हो खातिमुल मुहक्किकी और बाप हो मुजद्दिद ने इतिहाद रहा इस सदी का मुजद्दिद, तो अब बताओ कि बेटा क्या होगा। अल्लाह हुज्जतुल इस्लाम आपका नकद है, इस्लाम की दलील, इस्लाम का साइन और इस्लाम की अलामत। 72 साल तक 1362 में आपका इंतकाल हुआ, आज से गालिबन 25 साल पहले। 72 साल की उम्र तक जो दीन की खिदमत आपने अंजाम दी और जो दीन का काम किया मेरे अजीज दोस्तों, तो हमारे उलमा का हमेशा तरीका रहा है कि वो मुसल्ले पर बैठकर और हुजरे में बैठकर दीन का काम किया करते हैं। कोई पब्लिसिटी नहीं, कोई अखबार नहीं, कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं, ना वहां कोई सियासत होती है, ना वहां कोई दिखावा होता है, ना वहां कोई शो होता है। बस मुसल्ले पर बैठ करके चुनांचे जिस मुसल्ले को आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने छोड़ा, आप उसी मुसल्ले पर मुफ्ती आजम की हैसियत से बैठे और हुज्जतुल इस्लाम की हैसियत से बैठ करके आपने दीन की 72 साल तक दीन की खिदमत करने के बाद अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो। मेरे अजीज दोस्तों, आज उसी पेशवा और उसी इमाम और हुज्जतुल इस्लाम मौलाना शाह हामिद रज़ा खान साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह का उर्स है। आपने बहुत सी बातें तहरीर फरमाई, बहुत से रिसाले लिखे। उन बातों से पहले आपने एक नात तहरीर फरमाई है, बहुत सी नातें लिखी हैं, एक नात इस वक्त मेरे सामने है। उस नात के मैं चंद अशआर पढ़ता हूं ताकि हजरत की रूह भी खुश हो जाए और हमें ही सवाब मिल जाए। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। जब हम लोग नाक पढ़ते हैं तो बाज़ लोग ये कहते हैं कि साहब जब इन्हें देखो ये लोग नाक ही पढ़ते रहते हैं, लेकिन मेरे अजीज दोस्तों, कहने वालों को खुदा ये मुबारक करे, और हम तो चाहते यही है कि दुनिया में नाक ही पढ़ते रहें और नाक ही पढ़ते हुए अल्लाह के यहाँ पहुंचे। नाक हम इसलिए नहीं पढ़ते कि किसी को हम खुश करें या हम किसी को ये दिखाएं कि हम बहुत अच्छे पढ़ने, ये हमारा मकसद नहीं होता है। हम तो जिनकी नाक पढ़ते हैं हम चाहते हैं कि वो खुश हो जाए और उनका अल्लाह राजी हो जाए। इरशाद फरमाया कि मोहम्मद मुस्तफा नूरे खुदा नामे खुदा तुम हो, मोहम्मद मुस्तफा नूरे खुदा नामे खुदा तुम हो, शहे खैरुल वरा शाने खुदा सल्ले आला तुम हो। या रसूल अल्लाह, आप पसंद किए हुए हैं, आप खुदा के नूर हैं, आप तमाम मखलूक से बेहतर हैं और आप खुदा की शान हैं। एक शेर में हम लोग जिंदगी भर सब कुछ बयान करते हैं, मगर हजरत हुज्जतुल इस्लाम ने एक शेर ही में सब कुछ बयान कर दिया कि मोहम्मद मुस्तफा नूरे खुदा नामे
खुदा तुम हो शहे खैरुल बरा शाने खुदा सल्ले अला शके दे दिल करारे जान मोहम्मद मुस्तफा तुम हो शके दे दिल करारे जान मोहम्मद मुस्तफा तुम हो तबीबे तल दे दिल तुम हो मेरे दिल की दवा तुम हो तबीबे दल दे दिल तुम हो मेरे दिल की दवा तुम हो। इरशाद फरमाते हैं शकेबे दिल या रसूल अल्लाह मेरे दिल का चैन आप हैं करारे जान मेरी जान के कारगी आप हैं। अल्लाह दिल को चैन आ जाए दिल को करार आ जाए ए गम के मारे हुए ए बेकरारो बेचैनो अगर तुम्हें कहीं करार नहीं मिलता हो तो या रसूल अल्लाह कह लिया करो नारा कीजिए या रसूल अल्लाह का। आला हज़रत फरमाते हैं कि नारा कीजिए या रसूल अल्लाह का मुफ्लिसो सामाने दौलत कीजिए अगर तुम्हारे पास कुछ ना हो तो नबी का नाम तो है अगर तुम्हारे पास कुछ ना हो तो नबी की आग तो है। ए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गुलामो ये सिद्दीकी तुमसे कहता है कि प्यारे अबू बकर ने अर्ज किया था कि या रसूल अल्लाह मैं घर में आपका नाम छोड़ कर आया हूँ। अरे जिसके घर में नबी का नाम हो जिसके दिल में नबी की याद हो उसके पास सब कुछ है दुनिया भी है दीन भी है उकबा भी है। हजरत हुज्जतुल इस्लाम फरमाते हैं कि शके बे दिल करारे जान मोहम्मद मुस्तफा तुम हो तबीबे दल दे दिल तुम हो मेरे दिल की दवा तुम हो। अगर किसी के दिल में दर्द हो फरमाते हैं कि दिल में दर्द हो तो तबीबे दर्द दिल मेरे दर्द दिल के डॉक्टर आप हैं और मेरे दिल की दवा तुम हो या रसूल अल्लाह मेरे दिल की दवा आप हैं मुझे किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं मुझे किसी तबीब की जरूरत नहीं सब की दवा आप है। अल्लाह सुभान अल्लाह हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद सुभान अल्लाह। बड़ी प्यारी प्यारी बातें कहने वालों ने की है ताबीज हर बना है सल्ले अला मोहम्मद और ताबीज हर बना है सल्ले अला मोहम्मद। तो मेरे दोस्तों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो है वो हर मुसीबत के लिए ताबीज भी है हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद। हुजूर का नाम ले लो तो इंशाअल्लाह ताला दर्द जो है मेरे दोस्तों वो चैन से बदल जाता है। फरमाते हैं कि तबीबे दर्द दिल तुम हो मेरे दिल की दवा तुम हो। हजरत हुज्जतुल इस्लाम रहमतुल्लाह ताला अलैह को पीछे एक जख्म हुआ। ये दुनिया है मेरे अजीज दोस्तों बीमारियां भी होती हैं अल्लाह वालों को तकलीफें भी होती हैं इसीलिए अकीदे का ये मसला है कि तकालीफ हो अल्बिया अपन के नबियों पर सबसे ज्यादा तकलीफें हुई। अल्लाह हम लोग तो मेरे दोस्तों गुनाहगार हैं अरे तकलीफ उठाने के काबिल नहीं ए खुदावंद आलम तेरे रहम और फजल के उम्मीदवार हैं। हजरत हुज्जतुल इस्लाम रहमतुल्लाह तआला अलैह को एक जख्म हुआ पीठ में एक जख्म हुआ। डॉक्टरों ने अर्ज किया कि हुजूर ऑपरेशन होगा। आपने फरमाया बहुत अच्छा और आज से मेरे दोस्तों आप समझ रहे हैं कि 30-40 साल पहले ऑपरेशन आप समझ रहे हैं आज तो घर में ऑपरेशन होते हैं अल्लाह बचाए लेकिन उस जमाने में ऑपरेशन कोई मामूली बात तो थी नहीं। ऑपरेशन होगा बहुत अच्छा भाई तुम डॉक्टर हो अगर तुम्हारे ख्याल में ऑपरेशन है तो ऑपरेशन कर लो। उन्होंने कहा कि हजरत इसके लिए आपको बेहोश करना होगा कि रुफाम जो है वो सुहाया जाएगा आपको और बेहोश किया जाएगा। आपने फरमाया कि ये नहीं हो सकता मैं ऐसी चीज सुनूं वो जिससे कि बेहोश हो जाऊं ये नहीं हो सकता उसके अंदर नशा है और मैं बेहोश नहीं हूंगा। देखिए देख रहे हैं अजीब बात है डॉक्टर कहता है कि आपको बेहोश किया जाएगा वो कहते नहीं नहीं मैं बेहोश नहीं हो सकता क्योंकि उसके अंदर नशा है और ये जायदरी शरीयत में इसलिए मैं उसको आला हजरत के साथ आने का तकवा देखिए कि बीमारी है डॉक्टर कहता है फरमाया कि नहीं
ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। उन्होंने कहा हजरत अगर नहीं हो सकता तो ऑपरेशन नहीं हो सकता। उन्होंने कहा ऑपरेशन तो तुम करो लेकिन बेहोश होने की जरूरत नहीं। तो डॉक्टरों की आंखें खुली की खुली रह गई कि इतना बड़ा ऑपरेशन और कहते कि ऑपरेशन करो और बेहोश नहीं होगा तो ऑपरेशन कैसे होगा। आपने फरमाया कि ए डॉक्टरों तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करता हूं, आओ तुम तैयार हो जाओ ऑपरेशन करो। अब आप ख्याल फरमाइए कि इतना सख्त ऑपरेशन जिसके अंदर काटना भी होगा और उसके अंदर से गंदी जो चीजें हैं वो भी निकालनी होगी, इतना सख्त ऑपरेशन। लेकिन हजरतुल इस्लाम मौलाना शाह रिजा खान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि ऑपरेशन करो और आप अपने हाथ को इस तरह से रख करके और बैठ गए और बैठ करके और उसके बाद मेरे दोस्त को कुछ पढ़ना शुरू किया। वहां का सर्जन जो बेहतरीन बहुत बड़ा डॉक्टर है वो हैरान था, वो कहता था कि अगर मैं ऑपरेशन करूंगा तो इनका हार्ट फेल हो जाएगा और इंतकाल हो जाएगा, इसलिए वो सब ऑपरेशन। आपने फरमाया कि मैं तुम्हें इजाजत देता हूं और मैं तुमसे कहता हूं कि मुझे कुछ नहीं होगा ऑपरेशन को। जब आपने ये सब कुछ फरमाया तो अब डॉक्टर को क्या है, डॉक्टर को तो यही चाहिए आखिर। जब डॉक्टर को इत्मीनान हो गया तो उसने जब ऑपरेशन शुरू कर दिया और ऑपरेशन कितनी देर हुआ मेरे दोस्तों, 5 मिनट नहीं, 10 मिनट नहीं, 1 घंटा तक ऑपरेशन होता था और आप ऐसे बैठे रहे। अल्लाह होता न उफ किया, न आंख से आंसू निकले, न उफ किया, न किसी किस्म की कोई बात की, ऐसे ही बैठे रहे, ऐसे बैठे रहे और दरूद शरीफ पढ़ते रहे और पीछे वो ऑपरेशन करता रहा। अल्लाह होता मेरे अमीर दोस्तों, ये मुझे दीन के तमाम होते ही जो कुछ हजरत ईश्वर के अंदर फरमाया वहां से करके दिखा दिया कि तभी मेरे दल के दिल तुम हो, मेरे दिल की दवा तुम हो, मोहम्मद मुस्तफा नूरे खुदा नाम खुदा तुम हो। और अब कहते हैं कि गरीबों दर्दमंदों की दवा तुम हो, दुआ तुम हो, या रसूल अल्लाह गरीबों की दुआ तुम हो और दर्दमंदों की दवा तुम हो। या रसूल अल्लाह तुम्हारे बगैर कोई दुआ मकबूल नहीं और तुम्हारे बगैर किसी दर्द का इलाज नहीं,